कि हमें दिया हुआ है कि नाव की धारा के साथ चाल 21 किलोमीटर पर घंटा और धारा की विरुद्ध चाल है 9 किलोमीटर पर घंटा। तो धारा नाव की जो चाल है उसको ले लेंगे v, और जल की जो चाल है उसको ले लेंगे w। तो नाव की धारा के साथ चाल b प्लस डब्ल्यू 21 हमें दी हुई है, और धारा की विरुद्ध चाल b माइनस डब्ल्यू हमें 9 दी हुई है। तो हमें पानी की चाल निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे इसको। तो ये साइन चेंज हो जाएंगे, यहाँ से बी कैंसिल हो जाएगा, डब्ल्यू डब्ल्यू प्लस होगा तो ये 2w आ जाएगा, और यहाँ पर माइनस होगा तो ये 12 आ जाएगा। इस तरह से जो हमें पानी की चाल मिल जाएगी वो मिल जाएगी 6 किलोमीटर पर घंटा। ये हो जाएगी पानी की चाल।